Hello everyone, we are Gaming Gears and Gadget. Again we back with new Zeb Max Pro keyboard which is a mechanical keyboard और बहुत ज़्यादा अच्छा कीबोर्ड है ये, बहुत ज़्यादा स्टडी, हैवी एंड अ वेरी प्रोफेशनल कीबोर्ड इट इज़। RGB मोड्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिलने वाले हैं और कीबोर्ड ओवरऑल बहुत ज़्यादा सही होने वाला है, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें हमारे नए व्यूअर्स जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर करें। और जिसको भी ये कीबोर्ड खरीदना हो, ये हमारे स्टोर पे काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल प्राइसेस पे अवेलेबल हो जाता है। हमारे स्टोर पर जाता है गेमिंग गियर्स एंड गैजेट के नाम से, मालीवाड़ा अम्बेडकर रोड गाजियाबाद, जहाँ पे आपको वाइड रेंज ऑफ वैरायटी लैपटॉप डेस्कटॉप प्रोवाइड किए जाते हैं, आइदर फॉर गेमर्स एंड फॉर प्रोफेशनल्स। स्टूडेंट्स ऑल्सो कैन परचेज so many products from there। एंड बाकी हम गेमर्स के लिए एक्सेसरीज भी प्रोवाइड कराते हैं और गेमिंग CPU भी बिल्ड करा सकते हैं अपने लिए, तो स्टोर को विजिट जरूर करिएगा। सारी डिटेल जो है डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड है, आप वहां जाके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन द वीडियो एंड नो अबाउट दिस प्रोडक्ट। शुरुआत कर लेते हैं बॉक्स से। तो बॉक्स पे नॉर्मल आपको कीबोर्ड दिख जाता है जो आपको अंदर मिलने वाला है। Zeb Max Pro ये कीबोर्ड है, पूरा प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड है और मतलब स्पेशली डिजाइन फॉर गेमर्स एंड RGB LED के साथ में मिल जाता है। सो अनबॉक्स कर लेते हैं फटाफट बॉक्स को और देखते हैं इसके अंदर से कैसा कीबोर्ड हमें मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके का बहुत ही शानदार सा सुंदर सा एक कीबोर्ड है और बहुत ही ज्यादा मतलब हैवी सा है, स्टडी कीबोर्ड है और मतलब वजनदार है कीबोर्ड। 1.4 kg का इसमें वेट मिल जाता है। मतलब आपको ना एक फील होगा कि अगर आप इसको कीबोर्ड को रख के यूज करेंगे ना टेबल बेंच टॉप पे, तो आपको ये बिल्कुल भी अनस्टेबल नहीं लगेगा, स्टेबल कीबोर्ड लगेगा बिल्कुल। आप इसको यूज करते हुए काफी ज्यादा रिलैक्स रहेंगे। तो कीबोर्ड का वेट 1.4 kg है और उसके हिसाब से मतलब वजन के हिसाब से और कीबोर्ड भी बहुत ज़्यादा सही है। बॉक्स के अंदर देख लेते हैं और क्या क्या मिल जाता है। तो बॉक्स के अंदर ज़्यादा कुछ ना मिलते हुए कि पेपर वर्क मिलता है जिसके ऊपर ये जेब्रॉनिक्स वगैरह की तरफ से आपको थैंक यू बोला गया है और बस यही पेपर है। तो फटाफट कीबोर्ड के की फीचर्स जान लेते हैं कैसे हैं। सबसे पहले इसका डिज़ाइन देख लेते हैं क्या इस पे मिलते हैं। ये कॉर्नर पे मिल जाती है जेब्रॉनिक्स मैक्स प्रो की आ रही है आपको ब्रांडिंग लोगो। तो बैजेस काफ़ी ज़्यादा सही हैं, मतलब अच्छे लग रहे हैं लुकिंग वाइज और काफ़ी ज़्यादा सही सा है। और ये जो ऊपर ये ब्लैक कलर की प्लेटिंग है ये मेटल है, तो और ज़्यादा मजबूत रखने के लिए मेटल की ऊपर की प्लेटिंग दी गई है इस पर। और नीचे का पूरा मटीरियल प्लास्टिक का है, तो काफ़ी ज़्यादा सही है। बैक साइड पे आपको ये कुछ यहाँ पे प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड Zeb Max Pro ये कुछ लिखा हुआ मिल जाता है बीच में, और ये आपको स्टैंड्स मिल जाते हैं कीबोर्ड के नीचे आपको ये स्पेस क्रिएट करने के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा सही है, बढ़िया है एकदम। और बाकी डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छी इसमें प्रोवाइड हो जाता है आपको चारों तरफ से। काफ़ी ज़्यादा अच्छा सा सुंदर सा कीबोर्ड है, तो ठीक है, अच्छा है। बाकी इसमें ये आपको ब्रेडेड वायर मिल जाती है, गोल्ड प्लेटिंग के साथ में USB टाइप A वाला ऑप्शन मिल जाता है क्योंकि ये वायर्ड कीबोर्ड है तो वायर के साथ ही चलेगा। और 1.8 मीटर की इसकी लेंथ मिल जाती है आपको, वायर की ब्रेडेड वाली है, तो काफ़ी ज़्यादा सही है, मजबूत है वायर। स्विचेस की बात करें तो इसमें ब्लू स्विचेस मिल जाते हैं आपको और काफ़ी ज़्यादा मतलब ब्लू स्विचेस आपको पता ही कितने ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस कीज की और टाइपिंग की काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है और साउंड तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है टाइपिंग के वक्त, तो ठीक है। बाकी कीबोर्ड में बैक साइड में ना आपको ये रबर की पैडिंग्स भी मिल जाती हैं ताकि ये कीबोर्ड स्टेबल रहे और स्लिप ना हो टेबल पे आप, और अच्छे से आप इसको यूज़ कर पाएँ, आपका एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहे। तो पीछे की बैकग्राउंड में यही था और कुछ डिजाइन सा ये काफी ज्यादा अच्छा सा लग रहा है, तो ठीक है। बाकी फटाफट ना इसको सिस्टम से कनेक्ट कर लेते हैं कीबोर्ड को और बाकी जानकारी आगे देंगे। तो फटाफट कर लेते हैं कनेक्ट इसको USB से। और ये स्टार्टिंग इसकी काफी ज्यादा अच्छी लग रही है कीबोर्ड की, तो ये स्टार्ट हो चुका है। बाकी सारा आपको बताएंगे इसके फीचर्स क्या क्या, इसमें LED मोड्स वगैरह और सारी चीजें। सबसे पहले इंफॉर्मेशन दे देते हैं कीज की कि क्या क्या इसमें कीज हैं, क्या क्या अवेलेबिलिटी हैं। तो इसमें टोटल 104 कीज आपको मिल जाती हैं, 12 मल्टीमीडिया कीज मिल जाती हैं जो कि ऊपर की साइड में है, और सारी की सारी कीज सस्पेंडेड कैप्स की हैं जो मतलब इसको निकाल सकते हैं और एक्सचेंज कर सकते हैं दूसरी कीज कैप जो है, इसकी कैप्स को आप दूसरा भी लगा सकते हैं, तो अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं इस कीबोर्ड की कैप्स में। बाकी डबल इंजेक्शन की मोल्ड कीज हैं वो मैंने आपको बता ही दिया, ब्लू स्विचेस वाले हैं।
इसमें आपको इनबिल्ट यहाँ पे कैल्सी की भी मिल जाती है, तो जो फंक्शन और कैलकुलेटर को आप यूज कर सकते हैं। और अगर आपको विंडो वाली की जो है लॉक करनी है तो आप फंक्शन और विंडो की को लॉक कर सकते हैं, ताकि जब गेमिंग कर रहे हो आप वो आपको डिस्टर्ब ना करे। और बाकी जितना भी ये ब्राइटनेस मोड्स वगैरह सब कुछ हैंडल होगा वो फंक्शन की और ये वाली जो एरिया की कीज हैं पैड के साइड में, सब इन्हीं से कंट्रोल होगा। बस 2 कीज एक्स्ट्रा दी हुई हैं आपकी यहाँ पे बैक स्पेस के साइड में, ताकि स्पीड के लिए, वो मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। मोड्स की बात करने से पहले इसका हम बता देते हैं कि इसका पूलिंग रेट 1000 हर्ट्ज का है। तो 1000 हर्ट्ज का पूलिंग रेट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। आपका ये कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क करेगा, परफॉर्मेंस देगा गेमिंग के टाइम पे, और सेंसिटिविटी मतलब इसकी पूलिंग रेट जो बोलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सही आएगी। रिस्पॉन्स टाइम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और बाकी इसमें 5 करोड़ की स्पेंड टाइम है, मतलब यूजेज तो दबा के करो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छा, और लाइफ इसकी काफ़ी ज़्यादा है। बाकी एक चीज़ बच जाती है, वो है इसकी की का साउंड, वो आपको सुना देते हैं कैसा है। तो ओवरऑल यार की का मतलब साउंड बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके आ जाते हैं मेन चीज़ पे कि इसमें आपको कौन कौन से लेवल्स, कौन कौन से ब्राइटनेस, कितने मोड्स, सब कुछ हम आपको जानकारी दे देते हैं। तो जितने भी आपको मोड्स चेंज करने हैं, ब्राइटनेस को चेंज करना है, स्पीड को चेंज करना है, आप सब कुछ फंक्शन की और उस पर्टिकुलर बटन से ही चेंज कर सकते हैं। विदाउट फंक्शन की कुछ भी इसमें आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो टोटल RGB जो इसमें LED है मोड्स हैं वो 18 है। 6 LED ब्राइटनेस मिल जाती है और 5 लेवल स्पीड मिल जाती है इसमें मोड्स की, मतलब जो आगे आपको वीडियो में बताते हैं अभी। तो जैसे मैंने आपको कीज बता दी कौन कौन सी की कैसे कैसे वर्क करती है, अब और पर्टिकुलर बता देता हूँ। तो टोटल जो 18 मोड्स हैं वो इन 6 कीज से आप चेंज कर सकते हैं। पर्टिकुलर की में 3 मोड है, तो 6 3 18, तो पूरी की पूरी 18 मोड्स इन पर्टिकुलर 6 कीज में है। बाकी कलर चेंज करने के लिए ये राइट एरो की है, ब्राइटनेस लेवल को अप डाउन करने के लिए अप डाउन की है, और लेफ्ट वाली की इसकी जो लेयर्स चलती हैं मोड्स के दौरान उनको चेंज करने के लिए वो अभी बताते हैं आपको। तो फटाफट मोड्स देख लेते हैं 18 जो इसमें हैं। सबसे पहले एक मोड देखते हैं। पूरे कीबोर्ड में यही जानकारी थी।
पूरी की पूरी हमने कीबोर्ड की जानकारी आपको प्रोवाइड करा दी है। मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा कीबोर्ड है और परचेज करने के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बाकी परचेज करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे स्टोर का नंबर प्रोवाइड है। ऑल ओवर इंडिया जहाँ भी आप कहेंगे वहाँ डिलीवरी फैसिलिटी प्रोवाइड हम करा देते हैं। तो नीचे जाएं, ऑर्डर बुक करें और प्रोडक्ट आपके घर पहुंच जाएगा। बाकी सारी इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन में, कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। जैसे मैंने बताया पूरी इन्फॉर्मेशन हमने आपको प्रोवाइड करा दी। कुछ रह गया हो कमेंट बॉक्स में आप जानकारी ले सकते हैं। और बाकी हमारे सोशल मीडिया हैंडल हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराए हुए हैं, वहां जाके आप फॉलो करके वहां भी आप जानकारी ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो एक अच्छे प्रोडक्ट के साथ में। टिल देन टाटा बाय बाय, टेक केयर।